दोस्तों, यहाँ पर ये बॉडी बिल्डर हो रहा होता है, लेकिन तभी ये बौना आदमी चुपके से आता है और बॉडी बिल्डर की जेब से मोबाइल चुरा लेता है और इधर ये लंबा आदमी दीवार पर स्प्रे कर रहा होता है। उसके बाद ये बौना आदमी मोबाइल को कुर्सी की टांग के नीचे रख देता है। उसके बाद ही लंबा आदमी कुर्सी पर चढ़कर स्प्रे करने लगता है, जिससे बॉडी बिल्डर का मोबाइल टूट जाता है। और फिर जो ये बॉडी बिल्डर इसके साथ करता है, उसको देखने से पहले एक तरफ पैसा और दूसरी तरफ पापा। तो तुम किस चुनोगे? पापा को चुनने वाली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू पापा लिख दीजिए। उसके बाद दोनों आदमी दो मोबाइल सफेद होने के कारण बॉडी बिल्डर के मोबाइल की जगह अपने मोबाइल को कुर्सी के नीचे रख देता है।